हेलो फ्रेंड्स, मैं आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे यूट्यूब चैनल नेचर क्योर बाय श्वेता में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं सर्दियों के मौसम को में नेचर क्योर्स होम रेमेडीज से कैसे अपनी बीमारियों को ट्रीट करना है। तो बताना चाहूँगी कि नेचुरली हम जो पुराने मिथ्स थे कि लोग सोचते थे कि हम अगर केला खाएंगे या नींबू का जूस लेंगे या मौसम्बी लेंगे, संतरा, ये सारी चीज़ें लेंगे तो हमारी जो सर्दी है, कफ है, वो बढ़ जाएगा। लेकिन मैं बताना चाहूँगी ये सारे जितने भी फल फ्रूट्स हैं जो मैं बता रही हूँ, जैसे कि दालिम है, अनार, ये सारी चीज़ें ये हम लोग के हमारे कफ को निकाल देती है बाहर। तो इन्हें ज़रूर खाना चाहिए कि विटामिन सी नेसेसरी है। इन सब चीज़ों में विटामिन सी होता है जो हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ाते हैं, और साथ ही साथ ये सारे पीने से, जैसे आपने अगर एक गिलास संतरे का जूस पिया उसके बाद आपको बार बार कफ होगा तो कफ अच्छा है कि निकल जाए। क्योंकि नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं कि एलोपैथी की दवा ले लेते हैं और उसे खाने के बाद में हमें ड्राइनेस लगता है, चलो हमारा नोज़ में से फ्लो नहीं हो रहा है, म्यूकस फ्लो नहीं हो रहा है। तो इसे नहीं करना है, बल्कि इन सारे संतरे का जूस, मौसम्बी का जूस, मिल्क शेक या मिल्क को खाना, ये सारी चीज़ें हमें करनी चाहिए। लेमन, अभी नींबू पानी शहद डाल के वार्म लेना ही चाहिए। आप ठंडे पानी में मत लीजिए, ठंडी चीज़ें मत खाइए, जैसे कि फ्रिज की चीज़ें मत खाइए। लेकिन जैसे कि लेमन जूस है तो लेमन जूस आपको हनी के साथ में ल्यूकवार्म वाटर में लेना है। सेकेंड रेमेडी है अदरक का जूस। अदरक को ग्रेट करके थोड़ा सा, मैं क्या करती हूँ नॉर्मली घुटी के चम्मच में अदरक का जूस निकाल के डाल देती हूँ, उसमें थोड़ा हनी, और ये मेरा सबको पिलाने का तरीका है। गुटी के चम्मच में डाल दीजिए और उसके बाद में उनको पिला दीजिए। तो इससे क्या होता है कि आप गुटी के चम्मच में लेंगे तो आप आराम से गले में चल के वो नीचे चला जाता है, और वैसे भी आप पियेंगे अगर चम्मच से भी तो उसका स्वाद कुछ ख़राब नहीं है। तो दिन में 5 से 6 बार आपको ये करना है। नेक्स्ट रेमेडी है टर्मरिक वाटर। तो हल्दी का पानी, ल्यूकवार्म वाटर ले लीजिए, उसमें हल्दी डाल दीजिए, गर्म पानी में थोड़ी सी हल्दी मिक्स करके, या आपके पास कच्ची हल्दी है तो सबसे अच्छा है, कच्ची हल्दी को ग्रेट करके उसका जूस निकाल दीजिए और उसका जूस और थोड़ा सा सॉल्ट डाल के ले लीजिए। नेक्स्ट रेमेडीज़, छोटे बच्चे हो हमारे घर में या किसी को भी, आप जायफल जो है वो अपने घिस के उसका पेस्ट निकाल कर, जायफल का पाउडर नहीं लेना है, जायफल लेके अपने पत्थर पे जैसे हम लोग उसे घिसते हैं, उसको घिस के उसको हल्का सा गर्म करके आपको उसका जो लेप है माथे पे, छाती पे, नाक पे, ये सब लगा देना है। ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। अभी भाप लेते हैं हम लोग, तो भाप आपको कैसे लेना है, आपको नॉर्मल टोप में पानी गर्म करना है, उसके बाद उसमें डाल देनी है थोड़ी पत्ता गोभी और इसकी भाप लेनी है। इसके अगर हम 2 बार लेते तो हमारा पूरा जो हेड वगैरह, जहाँ पे भी हमारा साइनस ग्लैंड्स है, जैसे कि यहाँ पे साइनस हो जाता है, हमें कभी यहाँ पेन होता है, प्रिकिंग पेन आई के ऊपर होता है, तो इसके लिए स्टीम जो है ये बहुत ही फ़ायदा करता है। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं कि हल्दी और गुड़, जैसे कि नॉर्मली छोटे बच्चे ये सब नहीं पिएंगे, तो आप क्या कर सकते हो कि हल्दी और गुड़ का आप लड्डू बना के उसमें थोड़ी सी ब्लैक पेपर भी डाल के उसके लड्डू बना दीजिए, और छोटे छोटे लड्डू बच्चे भी खा सकते हैं, आप भी खा सकते हैं। दूसरा है फिटकरी। फिटकरी को थोड़ा सा गैस पे सेक के, फिटकरी यानी आलम, जो दाढ़ी बनाते समय वगैरह सलून्स में यूज़ किया जाता है, उस फिटकरी को लेके उसका पाउडर बनाना है थोड़ा रोस्ट करने के बाद, और उसको भी हनी के साथ में आप दे सकते हैं। ये भी कफ में बहुत ही ज़्यादा राहत देता है। और सबसे बड़ा रामबाण उपाय जो मैंने आपको कहा था, वमन आप जरूर करिए। सर्दी, खांसी, कफ, आधे से ज़्यादा ये सब चीज़ें अगर हम वमन करते हैं तो सारा कफ आपकी बॉडी से निकल जाएगा और आपको बहुत जल्दी राहत मिल जाएगी। तो दवाइयाँ मत खाइए। उस सर्दी का टेन्यूर होता है वो 5 से 6 दिन तो चलता ही चलता है। तो ये सारी चीज़ें करेंगे, मेन आपके बॉडी में से कफ निकल जाएगा तो आपको जल्दी ही राहत मिल जाएगी। थैंक यू मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करने के लिए। अब एक्यूप्रेशर के बारे में बताना चाहूँगी। ये जो हमारी फिंगर की टिप्स होती है, यहाँ पे हमारे साइनस के पॉइंट्स होते हैं। तो आप क्या कर सकते हैं, ऐसे जो कपड़े वाली जो पिन हमारे घर में, सबके घर में होती है, तो इस तरीके से इसको हर टिप पे हर टिप पे आपको लगा देना है, इस तरह से फिक्स करके। तो ये आप रख सकते हैं, करीब 1 से 2 मिनट तक आप रख सकते हैं, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। थैंक यू मेरे चैनल को वॉच करने के लिए।